हेलो गाइस, वेलकम बैक और ऑन चैनल। आज से हम रिपेयरिंग लेसन स्टार्ट कर रहे हैं। लेसन 1 है आज इंट्रोडक्शन। पीसीस का एक्सरसाइज स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ क्लिक ऑन सब्सक्राइब बेल आइकॉन एंड प्लीज़ लाइक एंड शेयर दिस वीडियो। सो गाइस स्टार्ट करते हैं। लैप सिस्टम्स की तो पहले से स्टार्ट करते हैं। गाइस सिस्टम्स के जो मदरबोर्ड होते हैं वो कुछ इस तरह से दिखते हैं, जिसके अंदर बहुत से कैपेसिटर, बहुत से रेजिस्टेंस वगैरह, रैम्स वगैरह, स्लॉट, प्रोसेसर स्लॉट्स वगैरह लगी होती हैं। सो गाइस मुख्तलिफ़ कंपनीज़ के होते हैं आई सीरीज़ के अंदर, और P4 P3 कोर टू डू ड्यूल कोर वगैरह ये सब चीज़ें होती हैं। इसके अंदर हर एक पार्ट अलहदा काम करता है, हर एक चीज़ अलहदा से काम करती है। तो इस पेयरिंग जो लेसन है हमारा 1, इसके अंदर जो है वो हम इंट्रोडक्शन लेंगे कि किस तरह से चीज़ें होती हैं, क्या चीज़ें लगती हैं, क्या एसेसरीज में मौजूद होती है, ताकि नेक्स्ट जो आपको बेसिक्स पता हो। तो गाइस मदरबोर्ड आपने देख लिया, ये होती है इसकी रैम, जिसके अंदर बस स्पीड्स होती हैं 5300U, ये 5300U है, 6400U, 6400, 10000 DDR2 DDR1 वगैरह। इसी तरह ये इसका रूम होता है जो जिसके अंदर आप CD DVD डालते हैं। इसके अंदर CD रूम, DVD रूम, कॉम्बो ड्राइव और सुपर ड्राइव होती है जो CD DVD राइट वगैरह करती है। और इसको लगाने के लिए ये ID जैक होता है। इस जैक के ज़रिए ये कोर टू जो मदरबोर्ड है उस तक ये ID जैक इस्तेमाल होता है। उसके बाद जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है वो SATA जैक की। इसके अंदर जो रेड वायर है वो SATA केबल है, और जो वायर लिपटी हुई है वो SATA पावर जैक है। तो ये लेटेस्ट कंपनी है। इसी तरह से ये इसकी हार्ड डिस्क होती हैं सीगेट वगैरह की, WD वगैरह की, 1 TB, 80 GB, 120 GB, 160 250 GB। इसी तरह ये हार्ड डिस्क भी कभी ID जैक से लगती हैं पुराने सिस्टम्स के अंदर, जो पुराने मॉडल्स वगैरह हैं। और जो अब नए सिस्टम लॉन्च हुए हैं जिसके अंदर i3s वगैरह हैं, उस सब के अंदर इसी तरह साटा केस से ये लगती है। साटा यानी कि केबल से लगती है, जिसको हम साटा जैक, साटा केबल और साटा पावर केबल कहते हैं। ये इसका प्रोसेसर यानी कि मेन CPU। सो गाइस ये इसका मेन प्रोसेसिंग यूनिट होता है, जिसके अंदर मुख्तलिफ चीज़ें, ये जो लेटेस्ट है आई सीरीज़ का। इसी तरह ये सीमो सेल है, ये बायोस की सेटिंग्स वगैरह जो है वो सेव रखता है। फिर टाइम एंड डेट सेट रखता है जो आपका शुरू में स्टार्ट में शो होता है। और अब लैपटॉप के मदरबोर्ड्स गाइस, ये लैपटॉप का मदरबोर्ड है। ये खासा स्लिम, देखने में स्मार्ट होता है बनिस्बत CPU के। और इसी के ऊपर सिंकर और फैन वगैरह सब कुछ फिट होता है। और ये पकड़े बहुत मुश्किल होता है एज लाइक अगर आप CPU का मदरबोर्ड खोलते हैं। तो गाइस जो हमारा ये रिपेयरिंग लेसन है, इसके अंदर खोलने से लेकर आपको रिपेयरने तक हर चीज़ A to Z बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट समझाई जाएगी। इसी तरह मुख्तलिफ के आपको मदरबोर्ड दिखाने का मकसद ये है कि कोई जो न्यू स्टूडेंट्स वगैरह हैं वो देख के परेशान ना हो कि ये न्यू बोर्ड है, ये किसका है, ये इस तरह। तो उसके लिए परेशानी से हटने के लिए, तो गाइस जिस तरह हमने आपको CPU की रैम्स दिखाई थी, ये है लैपटॉप की रैम बकदरे छोटी और स्मार्ट। जिस तरह उसका मदरबोर्ड स्मार्ट है, उसी तरह इसकी रैम स्मार्ट होती हैं, जिसके अंदर DDR1 DDR2 53 सुपर स्पीड, 6400 बस स्पीड, एज लाइक जिस तरह सिस्टम्स की रैम होती हैं सेम इसी तरह इसकी बस स्पीड्स होती हैं DDR3 DDR2 वगैरह में। और ये इसकी हार्ड है बकदरे छोटी और स्मार्ट, जिस तरह से आपको स्मार्ट दिखाया गया है। इसके अंदर सिस्टम के अंदर और लैपटॉप के अंदर सेम हार्ड लग जाती है। और ये है SSD हार्ड, जो बहुत ही ज़्यादा स्पीड यानी कि आप कह लें 7 सेकंड्स ऑन ऑफ टाइम होता है इसका, सिस्टम में भी और लैपटॉप में भी, आप दोनों में लगा सकते हैं। इसको कहते हैं SSD हार्ड डिस्क। इसी तरह ये CD रोम बहुत ही स्लिम होता है बकदरे सिस्टम की, जिस तरह के लैपटॉप स्मार्ट इस तरह उसका CD रोम स्मार्ट होता है। और ये है उसकी बैटरीज, जो कि आप कह लें कि 1 और 2 और टाइमिंग निकालने के लिए होती है, जो लैपटॉप आपका बैटरी पे चल सकता है, जो CPU में ऑप्शन नहीं होती। और ये है इसका मेन प्रोसेसिंग यूनिट। सो गाइस इसी तरह से नेक्स्ट लेसन्स ऐड करेंगे, जिसके अंदर हम थोड़ा डीप जाएंगे। ये सिर्फ इंट्रोडक्शन थी, तो वीडियो का नेक्स्ट वेट कीजिएगा। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा गाइस।